दोस्तों, तो कैसे होता है वो सब बच्चे होंगे। तो आज बहुत सर्दी पड़ रही है, तो हम हमारे फार्म हाउस पे गर्म करने के लिए भैंसों के लिए कुछ जुगाड़ किया है। आप भी देखिए, ये देखिए। और सारी भैंस इधर से इधर आ रहे इसके पास में तपने के लिए, क्योंकि इससे ये गर्म रहेगा तो सर्दी कम लगेगी। तो ये हमारा फार्म हाउस, जो कि इधर अब धीरे धीरे सब सिस्टम चेंज देखने को मिलेगा आपको।